हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम हमारे टॉपिक आर एनवायरनमेंट में हम स्टडी करेंगे फूड वेब एंड ओजोन लेयर। इस वीडियो में हम इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही इस टॉपिक को स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको इंग्लिश में देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस स्टडी व्हाट इज फूड वेब। सो एज दिस डायग्राम शोज दैट जनरली ईच ऑर्गेनिज्म इज ईटन अप बाय टू और मोर देन टू kinds or two types of organisms and which in turn is eaten up by several organisms. So instead of a straight line food chain, we see the relationship that can be shown in the form of a web. So this branching lines or this series of branching lines is known as food web. Now how do our activities affect the environment? So changes in the environment affects us and our activities change the environment around us. Now human activities leads to pollution, deforestation, etc. And this pandemic time, that is the COVID-19, is also directly or indirectly the result of human activities. Now we are looking at two of the environmental problems in detail. That is the ozone layer and the waste disposal. But in this video, we will study about the depletion of ozone layer. So this is the diagram which is representing this ozone layer. Now, what is this ozone layer? Ozone layer is a protective layer which is around the earth, which absorbs the most harmful, that is the ultraviolet radiations of the sunlight, and thus protecting the living beings from many health hazards like skin cancer. So that means this ozone layer is protecting the earth from these ultraviolet radiations. Now how this ozone layer is formed? So high energy, these ultraviolet radiations, due to this ultraviolet radiations, this oxygen molecule, it breaks up, this is ultraviolet radiation, it breaks up into atoms. O2 means it is a molecule, and this molecule breaks up into two atoms of oxygen, and this oxygen atoms combines with oxygen molecule. This is the oxygen molecule, is it then combines with oxygen atom and forms O3, and this O3 is ozone. So in this way ozone molecule is formed. Now depletion of ozone layer, how this ozone layer is depleted? So the excess use of synthetic chemicals like CFC, which is generally used in refrigerator and ACs, it causes a depletion in this ultraviolet radiations, or the ozone layer gets depleted, due to which these ultraviolet radiations reaches the earth's atmosphere and causes health hazards to the humans. And United Nations Environment Program therefore succeeded in forging the agreement to freeze CFC production at 1986 level, which is known as the Kyoto Protocol, by all the countries. And now it is mandatory for all the manufacturing companies to make refrigerators throughout the world, refrigerators and ACs, it should be free from CFC. Now the questions, let us see. Name the radiation absorbed by the ozone layer. As we have seen, it is the ultraviolet radiations. How ozone molecule is formed in the atmosphere? So as we have just seen, this is the oxygen. In presence of ultraviolet radiations, it gets dissociated into oxygen atom. So this oxygen molecule reacts with oxygen atom to form ozone molecule. Now what is Kyoto Protocol? Kyoto Protocol is the protocol at 1986 level, which is the foregoing an agreement to freeze CFC production. So to freeze CFC production, that is the Kyoto Protocol. What is ozone and how it affects our ecosystem? So as we have just studied, ozone, it is a protective layer around the earth which absorbs most of the harmful ultraviolet radiations from the sunlight, and thus protecting the living being from many health hazards like skin cancer. And it is present at higher level in the atmosphere, that is the layer is the stratosphere layer. So hope students, these question answers and this
वर्कशीट मस्ट बी क्लियर टू यू. नाउ लेट अस स्टडी दीज टॉपिक्स इन हिंदी. अब खाद्य श्रृंखला क्या है कि प्रकृति में जैसा कि हमने देखा है कि एक जीव दो या दो से अधिक जीवों के द्वारा खाया जाता है, तो इसलिए एक सीधी आहार श्रृंखला ना होके जो है श्रृंखला के बजाय जीवों के बीच आहार संबंधित शाखान्वित, जैसा कि हम इस चित्र में देख रहे हैं, एक जाल सा बन जाता है जिसे कि हम खाद्य जाल कह रहे हैं. तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि एक जीव जो है वो अनेक जीवों के द्वारा खाया जा रहा है. अब इसके बाद हम देखते हैं कि नेक्स्ट हमारा है कि हमारे क्रियाकलाप पर्यावरण को किस तरह से प्रभावित करते हैं. तो जैसा कि हमें पता है कि हमारे क्रियाकलाप, एक तो आज के समय में हम देख रहे हैं जो पैंडेमिक कोविड का चल रहा है, वह भी सीधे तौर पर या डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमें इफ़ेक्ट कर रहा है और हमारे पर्यावरण को भी उस नुकसान दे रहा है. तो पर्यावरण में परिवर्तन हो रहा है अगर, तो वह हमें भी प्रभावित करता है और हमारे क्रियाकलाप जो हैं वह पर्यावरण को भी प्रभावित करते हैं. तो मानव क्रियाकलाप प्रदूषण तथा वनमूलन जैसी समस्याओं को उत्पन्न करते हैं. अब दो प्रमुख पर्यावरण से संबंधित जो समस्याएं हैं उनका हम अध्ययन करेंगे, जिसमें एक है ओजोन परत का ह्रास और दूसरा है कचरा निपटारा. तो इस वर्कशीट में हम ओजोन परत का ह्रास उसको हम स्टडी करेंगे. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये ओजोन परत है क्या. ओजोन परत पृथ्वी के चारों तरफ एक रक्षा परत है जो कि हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों को अवशोषित करके जीवों को स्वास्थ्य संबंधी हानियों से बचाती है, और यह परत जो है वह समताप मंडल में होती है. अब ओजोन का निर्माण कैसे हो रहा है, तो ये जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन पराबैंगनी किरणों की उपस्थिति में ऑक्सीजन परमाणु में, ये क्या है, जहाँ पर सिर्फ हमने ओ लिखा है वह परमाणु है और ओ टू माने ये अणु है. तो अणु जो है अल्ट्रावायलेट किरणों या पराबैंगनी किरणों की उपस्थिति में परमाणु में बदल जाता है, और फिर यह ऑक्सीजन का अणु परमाणु के साथ जुड़कर ओ थ्री बनाता है, और ओ थ्री किसका सूत्र है, ओजोन का सूत्र है. तो इस तरह से ओजोन का निर्माण होता है. अब ये जो ओजोन परत का ह्रास कैसे हो रहा है, इसका मुख्य कारण है CFC यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस, जिसका उपयोग हम फ्रिज और AC आदि में करते हैं. तो जब ये ओजोन परत का ह्रास होगा तो क्या होगा, जो पराबैंगनी किरणें वो पृथ्वी तक पहुंचेगी और हमें जो है वो नुकसान देंगी. अब संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम में सभी देशों में सहमति बनी कि CFC को 1986 के स्तर तक सीमित रखा जाए, जिसको कि हमने क्योटो प्रोटोकॉल का नाम दिया. अब पूरे विश्व में सभी AC और फ्रिज उत्पादक कंपनियों के लिए यह अनिवार्य कर दिया गया कि CFC यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन मुक्त उपकरण बनाए, AC और फ्रिज में इस क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग ना किया जाए. अब सबसे पहला प्रश्न हमारा है ओजोन क्या है या ये हमारे लिए कैसे उपयोगी है. तो जैसे कि अभी हमने देखा कि ओजोन क्या है, पृथ्वी के चारों तरफ एक रक्षा परत है जो कि हानिकारक पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है और इसे पृथ्वी पर आने से बचाती है, जिससे कि हमें स्वास्थ्य संबंधी हानि से हम बच जाते हैं. दूसरा प्रश्न हमारा है CFC और UNEP का पूरा नाम क्या लिखें. CFC है क्लोरोफ्लोरोकार्बन और UNEP है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम. थर्ड है ओजोन परत द्वारा कौन से विकिरण अवशोषित किए जाते हैं, तो अल्ट्रावायलेट या पराबैंगनी किरणों का अवशोषण होता है. और वायुमंडल में ओजोन का निर्माण कैसा होता है, अभी मैंने आपको दिखाया, एक बार फिर से बता देती हूँ. जैसे O2 क्या है, अणु है, तो अणु पराबैंगनी किरणों की उपस्थिति में ऑक्सीजन परमाणु में बदल जाता है, और ये ऑक्सीजन परमाणु फिर ये ऑक्सीजन अणु परमाणु के साथ संयोग करके O3 बनाता है. तो O3 किसका सूत्र है, O3 ओजोन का सूत्र है. तो इस तरह से ओजोन वातावरण में बनता है. होप स्टूडेंट्स ये वर्कशीट आपको क्लियर होगी, और इसके साथ साथ हम अपने वातावरण के प्रति सजग भी हों, अपने वातावरण के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को निभाएं. और इसके साथ ही हम आज के इस टॉपिक को यहीं पर समाप्त करते हैं. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करें. एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.